वक्त की बड़ी खबर, सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव का ट्वीट। भाजपा का राजनीतिक समावेशिया काल, इस काल में संविधान खतरे में है। संविधान में बाबा साहेब ने भारत को रोशनी दी, स्वतंत्र भारत को नई रोशनी दी थी। 14 अप्रैल को दलित दिवाली मनाएंगे। तो अखिलेश यादव ने ट्वीट कर एक बार फिर प्रदेश सरकार पर निशाना साधा। उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि भाजपा का राजनीतिक अमावस्या काल शुरू हो गया है। इस काल में संविधान खतरे में है। संविधान में बाबा साहेब ने भारत को रोशनी दी थी और जिस तरह से भाजपा आई है तो कहीं ना कहीं संविधान खतरे में है। इस तरह के इशारेबाजी करते हुए उन्होंने ट्वीट किया है 14 अप्रैल को दलित दिवाली मनाएंगे। सपा सुप्रीमो का के लिए ये ट्वीट आया है। उन्होंने साफ तौर पर भाजपा सरकार पर निशाना साधते हुए उन्हें ये ट्वीट किया और कहा कि संविधान खतरे में है। वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की अलीगढ़ से सामने आ रही है। अनियंत्रित ट्रक ने बाइक सवार को रौंदा, बाइक सवार युवक की मौके पर मौत, दूसरा गंभीर रूप से घायल। घायल युवक को अस्पताल में इलाज के लिए भर्ती कराया गया, जहां इलाज चल रहा है। पुलिस ने शव को वहीं मृतक के पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। थाना हरदुआगंज इलाके की पूरी घटना आपको दिखा रहे हैं। तो अलीगढ़ से बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर एक अनियंत्रित ट्रक ने बाइक सवार को रौंद दिया, जिसकी वजह से ये बड़ी दुर्घटना घटी है। वहीं अगली बड़ी खबर बदायूं से सामने आ रही है। बिना रजिस्ट्रेशन धड़ल्ले से चल रहे क्लिनिक, निजी अस्पताल में प्रसूता की मौत, परिजनों ने लापरवाही के आरोप लगाए। आक्रोशित परिजनों ने किया जमकर हंगामा। जरीफ नगर के नगर दहगवा का पूरा मामला हम आपको दिखा रहे हैं, जहां पर प्रसूता के गलत इलाज करने की वजह से ये बता दें कि गलत इलाज करने की वजह से प्रसूता की मौत हो गई, जिसके बाद परिजनों ने लापरवाही का आरोप लगाते हुए अस्पताल परिसर में जमकर हंगामा काटा। वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की हरदोई से सामने आ रही है। हरदोई जिले में कोरोना विस्फोट, 24 घंटे के अंदर 65 नए कोरोना मरीज। कोरोना को लेकर जिला प्रशासन अलर्ट, लोगों से गाइडलाइन पालन करने की अपील। तो हरदोई में 65 कोरोना संक्रमित मिले हैं, जिससे कोरोना की रफ्तार जो है वो किस कदर बढ़ रही है इसका अंदाजा लगाया जा सकता है। 1 लाख से अधिक केस एक दिन में सामने आ रहे हैं। वहीं 65 हरदोई में अकेले सामने आए हैं, जिससे जिला प्रशासन अलर्ट हो गया है। वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की लखनऊ से सामने आ रही है। राजधानी लखनऊ में कोरोना से बिगड़े हालात, कोरोना से मौत के आंकड़ों में बढ़ोतरी जारी। विद्युत शव दाह गृह में लगी लंबी कतार, शवों को जलाने के लिए करना पड़ रहा इंतजार। दिन भर में लगभग 25 शव पहुंच रहे बैकुंठ। विद्युत शव दाह गृह में 2 मशीनों में से एक खराब, एक मशीन खराब होने से लगी शवों की कतार। टोकन सिस्टम से किया जा रहा अंतिम संस्कार। तो लखनऊ से बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां कोरोना से बिगड़ते हालात, लगातार मौतों के आंकड़े बढ़ते जा रहे हैं। वहीं शवों को जलाने के लिए विद्युत शव दाह गृह में लंबी कतारें लगी हुई हैं। एक मशीन खराब है, एक सही है। एक सही होने के चलते जो 25 शव प्रतिदिन पहुंच रहे हैं, उसके चलते लंबी कतारों में ये टोकन वितरित किया जा रहा है। उसके जरिए अब शवों का अंतिम संस्कार किया जा रहा है। वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की लखनऊ से ही सामने आ रही है। यूपी की राजधानी लखनऊ से एक और बड़ी खबर, यूपी में बनेगी विशेष एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स।
दवाओं के दुरुपयोग को रोकने के लिए टास्क फोर्स। मई के महीने से प्रदेश भर में चलेगा अभियान। खांसी की दवाई ट्रेमडोल दवाओं की होगी जांच। नशीली दवाओं के दुरुपयोग तस्करी रोकने का अभियान। तो लखनऊ से बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं, जहां टीम गठित करी जाएगी। जिस तरह से नार्कोटिक्स टास्क फोर्स को इसमें विशेष तौर पर ये टीम जो है वो दवाओं का जो दुरुपयोग लगातार सामने आता है उसको रोकने के लिए ये टीम गठित की गई है। वहीं अगली बड़ी खबर इस वक्त की मथुरा से सामने आ रही है। बस लूटकांड के खुलासे के लिए एसटीएफ लगी। आसपास के जिलों में दबिश दे रही पुलिस टीमें। संदिग्धों से पूछताछ के लिए हिरासत में लिया गया। बदमाशों ने हथियार के बल पर किया था हाईजैक। सवारी बनकर बैठे थे बस में हथियारबंद बदमाश। सवारियों के साथ लूट कर फरार हो गए थे बदमाश। तो मथुरा से बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं। यहाँ बस लूटकांड का खुलासा करने में लगातार एसटीएफ लगी हुई है। हर पहलुओं पर जांच की जा रही है, दबिश दे रही है लगातार पुलिस। वहीं मुख्तार अंसारी से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर। मुख्तार की कोरोना जांच रिपोर्ट आई निगेटिव। मऊ कोर्ट में आज होगी पेशी। बांदा जेल में बंद है मुख्तार अंसारी। तो बता दें आपको, मुख्तार अंसारी अब बैरक नंबर 16 में रखे गए हैं। वहीं मुख्तार अंसारी की रिपोर्ट जो है, जो उनकी मेडिकल जांच है, वो प्रक्रिया पूरी कर ली गई है। कोरोना रिपोर्ट भी निगेटिव आई है, जिसके बाद उन्हें मऊ जेल में वहां पर जांच की जाएगी। उनके जो वहां पर जो भी उनके खिलाफ धाराएं हैं, बता दें यूपी में मुख्तार अंसारी पर 50 से अधिक केस दर्ज है, जिस पर जल्द से जल्द यूपी यानी कि प्रदेश सरकार कार्रवाई करने के लिए तत्पर दिखाई दे रही है। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी पहुंची लखनऊ दौरे पर। माफ कीजिएगा, उन्होंने किया ट्वीट। सीएम योगी कोविड पॉजिटिव के संपर्क में आए। संपर्क में आने पर भी रैलियों में जा रहे हैं। सीएमओ कोरोना से मौतों का गलत आंकड़ा दे रहे हैं। लखनऊ के शवदाह गृह अस्पतालों में लंबी वेटिंग। जिनकी जवाबदेही वो खुद गैर जिम्मेदार है। तो बड़ी खबर हम आपको दिखा रहे हैं। कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी ने एक ट्वीट किया है, जिस पर उन्होंने साफ तौर पर प्रदेश की योगी सरकार और सीएम योगी आदित्यनाथ पर यह आरोप लगाया कि सीएम योगी आदित्यनाथ कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आने पर भी वो लगातार रैलियां कर रहे हैं। लखनऊ के सीएमओ गलत आंकड़ा दे रहे हैं। लखनऊ के शवदाह गृह में अस्पतालों में लंबी कतारें लगी हुई है शव के अंतिम संस्कार के लिए। जिसकी जिम्मेदारी है वो जवाबदेही नहीं कर रहा है। इस तमाम बातों को लेकर प्रियंका गांधी ने ट्वीट किया है। तो प्रियंका गांधी ने ये बहुत बड़ा ट्वीट किया। एक तरह से उन्होंने कई आरोप लगाए हैं प्रदेश सरकार पे, जहां उन्होंने एक तौर पर कह दिया है कि सीएम योगी आदित्यनाथ कोरोना पॉजिटिव व्यक्ति के संपर्क में आने पर भी लगातार रैलियां कर रहे हैं खुद को क्वारंटाइन किए बिना। वहीं उन्होंने सीएमओ लखनऊ पर भी आरोप लगाया है कि वो गलत आंकड़े पेश कर रहे हैं। तो ये थी ब्रेकिंग बैक टू बैक। फिलहाल के लिए बस इतना ही। फिर हाजिर होंगे। आप स्वस्थ रहिए, सतर्क रहिए और देखते रहिए प्राइम टीवी।